ओम श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं रामनाम वरानने। ओम आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। This print है 67 है 1 minute एक मिनट गड़बड़ हो गया है ना 1 minute there's a mistake on the slide. 675 cantos. It's not 675, it's 60. Yeah. Where is this? 67. 67. Namaskar. Today we start with book 4 of the Valmiki Ramayana, which is the Kishkinda Kandam, the book of the empire of the holy Vanaras. This book has 67 cantos or sargas or chapters with 2492 verses. Okay. इसी से पढ़ के बोल दो सेम जो भी मैंने बोला है। आज हम जो किताब नंबर 4 किष्किंधा कांड का वर्णन करेंगे, पठन पाठ और इसका पठन पाठन करेंगे। इसमें क्या है 67 सर्गा है और 2492 श्लोक है इसमें। We begin by reading Canto 1 of the Kishkinda Kandam, which has 130 verses. We will be reading this chapter in 3 parts. In part 1, we will be reading from Sloka 1 to 46. When Sri Rama approached the Pampa lake, the sight of the lovely surroundings intensified his pangs of separation from Sita. Further reminding him of Sita, he laments for her. Living with his ministers on the Rashyamukh hill, Sugriva catches sight of the 2 princes and gets alarmed. आज हम किष्किंधा कांड के प्रथम सर्ग का पठन पाठन और श्रवण करेंगे। इसमें 129 श्लोक हैं, 130 श्लोक हैं, जिसमें हम 1 से 46 प्रथम भाग में करेंगे, 46 से 94 दूसरे भाग में करेंगे और 95 से 130 तक तीसरे भाग में करेंगे। हम इन श्लोकों का वर्णन 3 भागों में संपूर्ण करेंगे। प्रथम सर्ग। पंपा सरोवर के दर्शन से श्री राम की व्याकुलता, श्री राम का लक्ष्मण से पंपा की शोभा तथा वहां की उद्भिद सामग्री का वर्णन करना, लक्ष्मण का श्री राम को समझाना तथा दोनों भाइयों को ऋष्यमुख की ओर आते देख सुग्रीव तथा अन्य वानरों का भयभीत स तां पुष्करिणीं गत्वा पद्मोत्पलजशाकुलां रामः सौमित्रिसहितो विललाप अकुलेन्द्रियः। कमल उत्पल तथा मत्स्यों से भरी हुई उस पंपा नामक पुष्करणी के पास पहुंचकर सीता की सुधि आ जाने के कारण श्री राम की इंद्रियां शोक से व्याकुल हो उठी। वे विलाप करने लगे। उस समय सुमित्रा कुमार लक्ष्मण उनके साथ थे। Reaching along with Lakshmana, the son of Sumitra, the aforesaid pond, abounding in lotuses, lilies, and fishes, Sri Rama, whose mind was troubled, burst into a wail. तत्र दृष्ट्वैव तां हर्षादिन्द्रियाणि च कम्पिरे स कामवशमापन्नः सौमित्रम् इदम् अब्रवीत्। वहां पंपा पर दृष्टि पड़ते ही कमल पुष्पों में सीता के नेत्र मुख आदि का किंचित सादृश्य पाकर हर्षोल्लास से श्री राम की सारी इंद्रियां चंचल हो उठी। उनके मन में सीता के दर्शन की प्रबल इच्छा जाग उठी। उस इच्छा के अधीन से होकर वह सुमित्रा कुमार लक्ष्मण से इस प्रकार बोले। Immediately on seeing the pond, there the senses of Sri Rama felt excited through delight.
fallen a prey to love, he spoke as follows to Lakshmana, the son of Sumitra. सौमित्रे शोभते पंपा वैदूर्य विमलोदका पुल्ल पद्मोत्फलवती शोभिता विविधैर्द्रुमैः। सुमित्रा नंदन, ये पंपा कैसी शोभा पा रही है। इसका जल वेद्य मणि के समान स्वच्छ एवं श्याम है। इसमें बहुत से पद्म और उत्पल खिले हुए हैं। तट पर उत्पन्न हुए नाना प्रकार के वृक्षों से इसकी शोभा और भी बढ़ गई है। Containing full-blown lotuses and lilies and adorned with trees of every description and with its water transparent as a cat's eye gem, O Lakshmana, son of Sumitra, Pampa looks so charming. सौमित्रे पश्य पंपायाः काननं शुभदर्शनं यत्र राजन्ति शैला वाद्रुमाः स शिखरा इव। सुमित्रा कुमार, देखो तो सही, पंपा के किनारे का वन कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। यहाँ के ऊंचे ऊंचे वृक्ष अपनी फैली हुई शाखाओं के कारण अनेक शिखरों से युक्त पर्वतों के समान सुशोभित होते हैं। Behold, O Lakshmana, son of Sumitra, the woodlands surrounding Pampa, so pleasant to the sight, the trees looking as though crested with their towering boughs, spreading their charms like mountains. मां तु शोकाभिसन्तप्तमाधयः पीडयन्ति वै भरतस्य च दुःखेन वैदेह्या हरणेन च। परंतु मैं इस समय भरत के दुख और सीता हरण की चिंता के शोक से संतप्त हो रहा हूँ। मानसिक वेदनाएं मुझे बहुत कष्ट पहुंचा रही हैं। Agonies of various kinds for their part undoubtedly afflict me, sore stricken as I already am with grief caused by Bharata's sad plight and the abduction of Sita, a princess of the Videhi territory. शोकार्तस्यापि मे पंपा शोभते चित्रकानना व्यवकीर्णा बहुविधैः पुष्पैः शीतोदका शिवा। यद्यपि मैं शोक से पीड़ित हूँ तो भी मुझे ये पंपा बड़ी सुहावनी लग रही है। इसके निकटवर्ती वन बड़े विचित्र दिखाई देते हैं। ये नाना प्रकार के फूलों से व्याप्त है। इसका जल बहुत शीतल है और ये बहुत सुखदायिनी प्रतीत होती है। The delightful Pampa, which is lined by a picturesque woodland and interspersed with flowers of various kinds, and is known for its cool water, fascinates me, stricken though I am with grief. नलिनैरपि सञ्चन्ना ह्यात्यर्थ शुभदर्शना सर्प व्यालानुचरिता मृगद्विज समाकुला। कमलों से ये सारी पुष्करणी ढकी हुई है, इसलिए बड़ी सुंदर दिखाई देती है। इसके आसपास सर्प तथा हिंसक जंतु विचर रहे हैं। मृग आदि पशु और पक्षी भी सब ओर से छा रहे हैं। Though thickly covered with lotuses, infested with serpents and beasts of prey, and surrounded by deer and birds, it actually wears an exceedingly pleasant aspect. अधिकं प्रविभाति एतत् नीलपीतं तु शाद्वलं द्रुमाणां विविधैः पुष्पैः परिस्तोमैः इव अर्पितम्। नई नई घासों से ढका हुआ यह स्थान अपनी नीली पीली आभा के कारण अधिक शोभा पा रहा है। यह वृक्ष के नाना प्रकार के पुष्प सब और बिखरे हुए हैं। इससे ऐसा जान पड़ता है मानो यहाँ बहुत से गलीचे बिछा दिए गए हों। Scattered with blossoms of various kinds dropped from the trees, this turf, which presents a blue and yellow hue, looks extremely charming, overspread as it were with carpets. पुष्पभार समृद्धानि शिखराणि समन्ततः लताभिः पुष्पिताग्राभिः उपगूढ़ानि सर्वतः। चारों ओर वृक्ष के अग्र भाग फूलों के भार से लदे होने के कारण समृद्धशाली प्रतीत होते हैं। ऊपर से खिली हुई लताएं उनमें सब ओर से लिपटी हुई हैं। Enriched with by loads of flowers on all sides, the treetops stand entwined all around by climbers with blossom dens. सुखानिलो अयं सौमित्रे कालः प्रचुर मन्मतः गन्धान् सुरभिर्मासो जात पुष्प फलद्रुमः। सुमित्रा नंदन, इस समय मंद मंद सुखदायिनी हवा चल रही है। इससे कामना का उद्दीपन
हो रहा है। सीता के देखने की इच्छा प्रबल हो उठी है। ये चैत्र का महीना है, वृक्षों से फूल और फल लग गए हैं और सब और मनोहर सुगंध छा रही है। This month of Chaitra, the first month of the veneral season, roughly corresponding to the month of March, O Lakshmana, represents a period of agreeable breezes, awakening deep love and full of pride on this achievement, when trees blossom and bear fruit. पश्य रूपाणि सौमित्रे वनानां पुष्पशालिनां सृजतां पुष्पवर्षाणि वर्षं तोयमुखामिव। लक्ष्मण, फूलों से शोभित होने वाले इस वन के रूप तो देखो, ये उसी तरह फूलों की वर्षा कर रहे हैं जैसे मेघ जल की वृष्टि करते हैं। Behold, O Lakshmana, the scenery of these woods adorned with flowers and raining volumes of flowers like clouds discharging showers. प्रस्तरेषु च रम्येषु विविधाः काननद्रुमाः वायुवेगप्रचलिताः पुष्पैः अवकिरन्ति गाम्। वन के ये विविध वृक्ष वायु के वेग से झूम झूम कर रमणीय शिलाओं पर फूल बरसा रहे हैं और यहाँ की भूमिका को ढक देते हैं। Nay, shaken by the tempo of blast, forest trees of every description, standing in the midst of pleasing flat rocks, cover the ground with flowers. पतितैः पतमानैश्च पादपस्तैश्च मारुतः कुसुमैः पश्य सौमित्रे क्रीडतीव समन्ततः। सुमित्रा कुमार, उधर तो देखो, जो वृक्ष से झड़ गए हैं, झड़ रहे हैं तथा जो अभी डालियों में ही लगे हुए हैं, उन सभी फूलों के साथ सब और वायु खेल सा कर रही है। See how the breeze is sporting, as it were, on all sides with the flowers that have fallen, are falling, and are still on the trees, O son of Sumitra. विक्षिपन् विविधाः शाखां नगानां कुसुमोत्कटाः मारुतश्चलितस्थानैः षट्पदैः अनुगीयते। फूलों से भरी हुई वृक्षों के विभिन्न शाखाओं को झकझोरती हुई वायु जब आगे को बढ़ती है, तब अपने अपने स्थान से विचलित हुए भ्रमर मानो उसका यशोगान करते हुए उसके पीछे पीछे चलने लगते हैं। Violently shaking the various branches, richly endowed with blossoms of trees, the breeze is being celebrated in song by black bees, which has shifted from their position on the flowers, dislodged as they were by this breeze. मत्त कोकिल सन्नादैः नर्तयन्निव पादपान् शैल कंदर निष्क्रान्तः प्रगीत इव चानिलः। पर्वत की कंधार से विशेष ध्वनि के साथ निकली हुई वायु मानो उच्च स्वर से गीत गा रही है। मतवाले कोकिलों के कलनाद बात का काम कर देते हैं और उन वादों की ध्वनि के साथ वह वायु इन झूमते हुए वृक्षों को मानो नृत्य की शिक्षा सी दे रही है। Emerging from mountain caves and as though making the trees dance by the dulcet notes of cuckoos in heat, the breeze has started singing, as it were. तेन विक्षिपतात्यर्थं पवनेन समन्ततः अमी संशक्त शाखाग्रा ग्रथिता इव पादपाः। वायु के वेग पूर्वक हिलाने से जिनकी शाखाओं के अग्र भाग सब ओर से परस्पर सट गए हैं, वे वृक्ष एक दूसरे से गुथे हुए की भांति जान पड़ते हैं। With the tips of their branches united on all sides by the aforesaid breeze, which was violently shaking them, these trees appear as though strung together. स एव सुख संस्पर्शो वाति चंदन शीतलः गंधम अभ्यवहन् पुण्यम श्रमापनयोर अनिलः। माल्य चंदन का स्पर्श करके बहने वाली ये शीतल वायु शरीर से छू जाने पर कितनी सुखद जान पड़ती है। ये थकावट दूर करती है, बह रही है और सर्वत्र पवित्र सुगंध फैला रही है। Delighted to the touch and rendered cool by the touch of sandalwood, and hence relieving fatigue and wafting its pleasing fragrance, the aforesaid breeze moves along. अमी पवन विक्षिप्ता विनदन्तीव पादपाः षट्पदैः अनुकूजद्भिः वनेषु मधुगन्धिषु।
मधुर मकरंद और सुगंध से भरे हुए इन वनों में गुनगुनाते हुए भ्रमरों के व्याज से ये वायु द्वारा हिलाए गए वृक्ष मानो नृत्य के साथ गान कर रहे हैं। Violently shaken by the blast, those trees in the groves, fragrant with honey, are singing, as it were, through the black bees, continuously humming. गिरिप्रस्थेषु रम्येषु पुष्पवद्भिर्मनोरमैः संशक्तशिखराः शैला विराजन्ति महाद्रुमैः। अपने रमणीय पुष्ट भागों पर उत्पन्न फूलों से संपन्न तथा मन को लुभाने वाले विशाल वृक्षों से सटे हुए शिखर वाले पर्वत अद्भुत शोभा पा रहे हैं। The mountains look exceptionally charming with their peaks joined together by large trees laden with blossoms and hence pleasing to the mind, standing on their lovely plateaus. पुष्पच्छन्नशिखरा मारुतोत्क्षेप चञ्चलाः अमी मधुकरोत्तंसाः प्रगीता इव पादपाः। जिनकी शाखाओं के अग्र भाग फूलों से ढके थे, जो वायु के झोंके से हिल रहे हैं, तथा भ्रमरों को पगड़ी के रूप में सिर पर धारण किए हुए वे वृक्ष ऐसे जान पड़ते हैं मानो इन्होंने नाचना गाना आरंभ कर दिया है। With their tops thickly covered with blossoms, the yonder trees, unsteady due to the shaking given by the wind and crested with black bees, are singing, as it were. सुपुष्पितांस्तु पश्यैतान् कर्णिकारान् समन्ततः हाटकप्रतिसञ्चन्नान् नरान् पीताम्बरानिव। देखो, सब और सुंदर फूलों से भरे हुए ये कनेर सोने के आभूषण से विभूषित पीताम्बरधारी मनुष्य के समान शोभा पा रहे हैं। Behold, these Karnika trees laden with flowers on all sides and looking like men heavily adorned with gold ornaments and clad in yellow. अयं वसन्तः सौमित्रे नाना विहगनादितः सीतया विप्रहीनस्य शोकसन्दीपनो मम। सुमित्रा नंदन नाना प्रकार के विहंगों में भी कलरवों से गूंजता हुआ ये वसंत का समय सीता से बिछड़े हुए मेरे लिए शोक को बढ़ाने वाला हो गया है। Made noisy by birds of different species, this venereal season, O Lakshmana, fully awakens my grief, disunited as I am once for all from Sita. मां हि शोकसमाक्रान्तं सन्तापयति मन्मथः कृष्टं प्रवदमानश्च समाह्वयति कोकिलः। वियोग के शोक से तो मैं पीड़ित हूं ही, ये कामदेव सीता विषय का अनुराग मुझे और संताप दे रहा है। कोकिल बड़े हर्ष के साथ कलनाद करता हुआ मानो मुझे ललकार रहा है। Indeed, love torments me, overwhelmed as I am with grief, and engaging in a quarrel with me, this cuckoo merrily challenges me. येष दात् यूहको हृष्टो रम्ये मां वननिर्झरे प्रणदन् मन्मथाविष्टं शोचयिष्यति लक्ष्मण। लक्ष्मण वन के रमणीय झरने के निकट बड़े हर्ष के साथ बोलता हुआ ये जल कुक्कुट सीता से मिलने की इच्छा वाले मुझ राम को शोक मगन किए देता है। Joyously crackling near the wild, lovely cascade, O Lakshmana, this waterfowl fills me with grief, possessed as I am with love, O Lakshmana. श्रुत्वैतस्य पुरा शब्दम् आश्रमं स्था मम प्रिया माम् आहूय प्रमुदिताः परमं प्रत्यनन्दथ। पहले मेरी प्रिय जब आश्रम में रहती थी, उन दिनों इसका शब्द सुनकर आनंद मगन हो जाती थी और मुझे भी निकट बुलाकर अत्यंत आनंदित कर देती थी। Overjoyed to hear its cry in the past and calling me my darling Sita when present in the hermitage, hailed me with excessive joy. एवं विचित्राः पतगा नाना राव विराविनः वृक्षगुल्मलताः पश्य संपतन्ति समन्ततः। देखो, इस प्रकार भांति भांति की बोलने वाले विचित्र पक्षी चारों ओर वृक्षों, झाड़ियों और लताओं की ओर से उड़ रहे हैं। See how, uttering notes of various kinds, birds of every description descend on the trees, bushes, and climbers on all the sides.
विमिश्रा विहगाः पुम्बिरात्मव्यूहाभिनन्दिताः भृङ्गराजप्रमुदिताः सौमित्रे मधुरस्वराः। सुमित्रा नंदन, देखो ये पक्षियों, नर पक्षियों से संयुक्त हो अपने झुंड में आनंद का अनुभव कर रही हैं। भौरों का गुंजराव सुनकर प्रसन्न हो रही हैं और स्वयं भी मीठी बोली बोल रही हैं। When united with male birds, female birds feeling rejoiced in the midst of their own kind, and female bees too are uttering sweet notes, overjoyed as they are at the sight of the drones, O Lakshmana. अस्याः कूले प्रमुदिताः शङ्गशः शकुनास्त्विह दात्यूहरति विक्रन्दैः पुंस कोकिल उतैः अपि। इस पंपा के तट पर यहाँ झुंड के झुंड पक्षी आनंद मगन होकर चहक रहे हैं। जल कुक्कुटों के रति संबंधी कुंजन तथा नर कोकिलों के कलनाद के व्याज से मानो ये वृक्ष ही मधुर बोली बोलते हैं और मेरी आनंद वेदना की उद्दीप कर रहे हैं। Living in flocks, birds for their part feel highly rejoiced on this strand of the Pampa, nay, through the notes of the waterfowls uttered during the amorous sport, as well as through the shrill notes of the male cuckoos. These trees themselves sing, fully kindling the fire of love in me. स्वनन्ति पादपाश्चेमे ममानङ्ग प्रदीपकाः अशोकः तबकाङ्गारः षट्पदस्वनिस्वनः। जान पड़ता है ये बसंत रूपी आग मुझे जलाकर भस्म कर देगी। अशोक पुष्प के लाल लाल गुच्छे ही इस अग्नि के अंगार हैं, नूतन पल्लव ही इसकी लाल लाल लपटें हैं तथा भ्रमरों का गुंजराव ही इस जलती हुई आग का चट चट शब्द है। Fire in the shape of the venereal season, which has branches of crimson flowers of Ashoka trees for its live embers, the humming of bees for its crackle, and the fresh leaves for its coppery tongues will undoubtedly consume me. मांहि पल्लव ताम्रार्चिः वसन्ताग्निः प्रदक्ष्यति नहि तां सूक्ष्मपक्ष्माक्षीं सुकेशीं मृदुभाषिणीम्। सुमित्रा नंदन, यदि मैं सूक्ष्म बरौनियों और सुंदर केशों वाली मधुर भाषिणी सीता को ना देख सका तो मुझे इस जीवन से कोई प्रयोजन नहीं। Surely there is no purpose in my surviving, O Lakshmana, unable as I am to see that lady Sita with lovely locks, eyes having fine eyelashes, and gentleness of speech. अपश्यतो मे सौमित्रे जीवितो अस्ति प्रयोजनम् अयं हि रुचिरस्तस्याः कालो रुचिरकाननः। निष्पाप लक्ष्मण, वसंत ऋतु में वन की शोभा बड़ी मनोहर हो जाती है। इसकी सीमा में सब और कोयल की मधुर कूक सुनाई पड़ती है। मेरी प्रिय सीता को यह समय बहुत ही प्रिय लगता था। Surely the present season in which woodlands look charming and their boundaries are thronged with cuckoos was delightful to that darling of mine, O sinless one. कोकिलाकुल सीमांतो दयिताया ममानग मन्मथाया संभूतो वसंत गुण वर्धितः। आनंद वेदना से उत्पन्न हुई शोकाग्नि वसंत ऋतु के गुणों का ईंधन पाकर बढ़ गई है। जान पड़ता है ये मुझे शीघ्र ही अविलंब जला देगी। This fire of grief, which has its source in the pangs of love and has been augmented by the charms of spring, will forthwith consume me without delay, as it were. अयं मां दक्ष्यति क्षिप्रं शोकाग्निर नचिराधिव अपश्यतस्तां वनितां पश्यतो रुचिरान द्रुमान। अपनी इस प्रियतमा पत्नी को मैं नहीं देख पाता हूँ और इन मनोहर वृक्षों को देख रहा हूँ, इसलिए मेरा ये अंग जो ज्वर अब और बढ़ जाएगा। This longing of my heart to meet her will reach its climax even as I am unable to perceive that beloved one and look on the charming trees. ममायमात्म प्रभवो भूयः त्वम् उपयास्यति अदृश्यमाना वैदेही शोकं वर्धयति मे।
विदेही नंदिनी सीता यहाँ मुझे नहीं दिखाई दे रही, इसलिए मेरा शोक बढ़ाती है तथा मंद मलयानिल के द्वारा संवेद संसर्ग का निवारण करने वाला ये वसंत भी मेरे शोक की वृद्धि कर रहा है। Being out of sight, Sita, princess of that Videhi territory, intensifies my grief in this forest, and so does the spring, which is discernible at present and shuts out all contact with sweat due to the cool and delightful breezes. दृश्यमानो वसन्तश्च स्वेद संसर्गदूषकः मां हि सा मृगशावाक्षी चिन्ता शोक बलात्कृतम्। सुमित्रा कुमार मृगनयनी सीता चिंता और शोक से बलपूर्वक पीड़ित किए गए मुझे राम को और भी संताप दे रही है। साथ ही ये वन में बहने वाली चैत्र मास की वायु भी मुझे पीड़ा दे रही है। That fawn-eyed lady, O Lakshmana, dear son of Sumitra, unquestionably torments me, overpowered as I am by worry and grief, and so does this cruel breeze from the woods characteristic of this month of Chaitra. संतापयति सौमित्रे क्रूरचैत्र वनानिलः अमी मयूराः शोभन्ते प्रनृत्यन्तः ततस्ततः। ये मोर स्फटिक कामनी के बने हुए गवाक्ष झरोकों के समान प्रतीत होने वाले अपने फैले हुए पंखों से जो वायु से कंपित हो रहे हैं, इधर उधर नाचते हुए कैसी शोभा पा रहे हैं। Dancing here and there with their wings resembling crystal windows, shaken by the wind, the yonder peacocks spread their charm. स्वैः पक्षैः पवनोद्धूतैः गवाक्षकैः स्फाटिकैरिव शिखिनीभिः परिवृतास्थ एते मदमूर्छिताः। मयूरियों से घिरे हुए ये मदमद मयूर अंग वेदना से संतप्त हुए मेरी इस काम पीड़ा को और भी बढ़ा रहे हैं। Surrounded by peahens and intoxicated with joy, these peacocks intensify my longing to meet Sita, overwhelmed as I already am with love. मन्मथाभिपरीतस्य मम मन्मथवर्धनाः पश्य लक्ष्मण नृत्यन्तं मयूरम् उपनृत्यति। लक्ष्मण ये देखो, पर्वत शिखर पर नाचते हुए अपने स्वामी मयूर के साथ साथ वह मोरनी भी काम पीड़ित होकर नाच रही है। Behold, O Lakshmana, how this love-lorn peahen is dancing by the side of her mate, the dancing peacock on top of the hill. शिखिनी मन्मथार्तैषा भर्तारं गिरिसानुनी तामेव मनसा रामां मयूरो अपि अनुधावति। मयूर भी अपने दोनों सुंदर पंखों को फैलाकर मन ही मन अपनी उसी रामा प्रिया का अनुसरण कर रहा है तथा अपने मधुर स्वरों से मेरा उपहास करता सा जान पड़ता है। Spreading his charming wings and mocking me, as it were, by his cries, the peacock too is mentally following the aforesaid beloved one. वितत्य रुचिरौ पक्षौ ऋतैः उपहसन्निव मयूरस्य वने नूनं रक्षसा न हृता प्रिया। निश्चय ही वन में किसी राक्षस ने मोर की प्रिया का अपहरण नहीं किया है, इसलिए ये रमणीय वनों में अपनी वल्लभा के साथ नृत्य कर रहा है। Surely the beloved of the peacock has not been stolen away by a demon in the forest. तस्मात् नृत्यति रम्येषु वनेषु सह कान्तया मम त्वयं विना वासः पुष्पमासे सुदुस्सहः। पश्य लक्ष्मण संरागस्तिर्यग् योनि गतेष्वपि यदेषा शिखिनी कामात् भर्तारम् अभिवर्तते। फूलों से भरे हुए इस चैत्र मास में सीता के बिना यहाँ निवास करना मेरे लिए अत्यंत दुस्साह है। लक्ष्मण देखो तो सही, त्रियग्नों में पड़े हुए प्राणियों में भी परस्पर कितना अधिक अनुराग है। उस समय ये मोरनी काम भाव से अपने स्वामी के सामने उपस्थित हुई है। Hence, it is that he is dancing with his beloved peahen in the delightful groves. For me, however, it is most unbearable to live in the desolation in this venereal month of abundant flowers. See, O Lakshmana,
how intense love is found even among those belonging to the subhuman creation, as is clear from the fact that this peahen approaches her mate through love. ओम श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। ॐ आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। धन्यवाद। धन्यवाद।